आप देख सकते हैं कितनी अच्छी है यमी डिश रेडी हो चुकी है, पिज़्ज़ा लोनी। इसे ट्राई करना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आप सबको कैसी लगी है डिश। एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज लेट्स कुक विद आफरीन में हम बनाने जा रहे हैं एक न्यू रेसिपी जिसका नाम है पिज़्ज़ा लोनी। पिज़्ज़ा लोनी बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए, मैदा, ईस्ट 1 टेबलस्पून, ये मैंने थोड़ा शुगर लिया है होल, एक एग, ये ल्यूक वार्म वाटर है, इसे ज़्यादा गर्म नहीं करना है, एकदम गुनगुना पानी लेना है, और ये सॉल्ट। तो अब मैं पहले बताती हूँ ईस्ट को किस तरह से राइस करते हैं। तो ये जो हमने बाउल में शक्कर ली है, इसमें ईस्ट डाल देंगे और ये गुनगुना पानी इसमें डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे 5 to 10 मिनट्स के लिए एक वार्म प्लेस पे रखेंगे जब तक ये अच्छे से राइज नहीं हो जाता। और अगर आप ड्राई ईस्ट यूज़ कर रहे हो तो आटे में डायरेक्ट ऐड कर सकते हो, लेकिन मैंने फ्रेश ईस्ट लिया है इसलिए मैं इसे अब वार्म प्लेस में फर्मेंट करने रख दूँगी। तो हमारा ये जो ईस्ट है वो राइज हो गया है। अब ये बाउल में मैं मैदा लूँगी 200 ग्राम्स, इसमें मैं थोड़ा सा सॉल्ट डालूँगी 1 टीस्पून, और अब इसमें बीच में थोड़ी सी जगह करके हम ये ईस्ट ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं किस तरह से बबल्स आ गए हैं, इसका मतलब हमारा ईस्ट अच्छे से राइज हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक एग। सबको अच्छे से मिला लेंगे और एक सॉफ्ट डो गूंद लेंगे। इस तरह से हाथ से अच्छे से मिक्स करके एक सॉफ्ट आटा गूंदें। देख सकते हैं हमारा आटा कितना अच्छा रेडी हो चुका है, एकदम सॉफ्ट डो है और ये मेरे हैंड्स पे भी स्टिक नहीं हो रहा है। तो अब मैं इसे कवर करके एक वार्म प्लेस पे रख दूंगी फॉर हाफ टू 1 आवर, जब तक ये अच्छे से राइज हो जाएगा, डबल द साइज हो जाएगा। और तब तक मैं आपके आगे चिकन का फिलिंग बता देती हूँ पिज़्ज़ा लोनी के लिए। चिकन बनाने के लिए, फिलिंग बनाने के लिए मैंने लिया है चिकन का कीमा 250 ग्राम्स, ये मैंने ऑयल लिया है, सॉल्ट, गार्लिक चॉप, ऑरिगेनो, कैप्सिकम चॉप, और ये मैंने लिया है टमाटो का पेस्ट। इसके अंदर मैंने 2 छोटे टमाटे लिए, अगर बड़ा है तो आप एक भी ले सकते हैं, और ग्रीन कैप्सिकम के जगह आप रेड और येलो भी यूज़ कर सकते हैं, बेल पेपर्स मिक्स्ड कलर के भी यूज़ कर सकते हैं, जैसी आपकी मर्जी। तो अब हम इसकी मेथड स्टार्ट करते हैं। तो अब हम इसमें ऑयल गरम करेंगे, इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून चॉप्ड गार्लिक, इसे लाइटली सौटे करेंगे जब तक इसकी फ्रेग्रेंस नहीं आ जाती। फिर हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून ऑरिगेनो, इसे भी अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। अब इसमें जाएगा टमाटो पेस्ट, इसे अच्छे से 2 मिनट्स तक कुक करना है, जब तक इसका कच्चापन निकल नहीं जाता तब तक इसे हम कुक करेंगे। तो टमाटो का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन का कीमा, और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें ऐड करेंगे कैप्सिकम,
सॉल्ट, कीमे को हम स्लो फ्लेम पे कुक होने देंगे जब तक ये अच्छे से कुक नहीं हो जाता। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 1/2 टीस्पून रेड चिली पाउडर, स्पाइसी के लिए। अगर आप स्पाइसी नहीं खाना चाहते तो आप इसे क्विट कर सकते हैं। और अब हम कीमे को अच्छे से कुक कर लेंगे और इसका जो वाटर दिख रहा है उसे ड्राई कर लेंगे कम्प्लीटली। ये पूरा ड्राई हो जाना चाहिए, फिर हमारा फिलिंग रेडी हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो पानी है वो ड्राई हो चुका है और हमारा कीमा है वो भी कुक हो चुका है। तो अब हमारा फिलिंग रेडी है। अब हम इसका असेंबलिंग करेंगे। जब ये अब इसको हम ठंडा करने रख देंगे और फिर इसका असेंबलिंग करेंगे। तो ये आटा जो हमने रखा था, आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये राइस हो चुका है। तो इसे अच्छे से पंच कर लेंगे, फिर से नीड कर लेंगे और फिर हम इसका असेंबलिंग करेंगे। आटा बहुत अच्छा राइस हो चुका है क्योंकि इसे वार्म प्लेस पे रख दिया था। तो अब हम इसे असेंबलिंग करेंगे, अब इसका इसे रोल करेंगे। तो अब मैं ये डो को रोल करूँगी और हम पिज़्ज़ा लोनी बनाएंगे। मैदा थोड़ा सा डस्ट करना है और इसमें हमारे डो को अच्छे से रोल करना है। इस तरह से इसको पूरा बेल लिया है और इसको थोड़ा थिकिश रखना है। आप देख सकते हैं, ज़्यादा पतला भी नहीं और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं, इतना ही रखना है इसे। अब हम हमारा जो चिकन का फिलिंग है वो इस पे डाल देंगे। इसे इस पे पूरा स्प्रेड कर देंगे इस तरह से। और हम इस पे चीज़ ग्रेट कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने चीज़ भी इस पे ग्रेट कर ली है। अब हमें इसे स्विस रोल की तरह रोल करना है इस तरह से। इसे पूरा अच्छे से रोल करना है और इसके साइड्स को हम क्लोज कर देंगे। आप देख सकते हैं इसको मैंने साइड्स में से भी ऐसे क्लोज कर दिया है। और यहाँ मैंने एक बेकिंग ट्रे को अच्छे से ग्रीस कर लिया है ऑयल लगा के। अब हम हमारा रोल इसके ऊपर रख देंगे और इसके ऊपर मैंने यहाँ एक एग बीट करके रखा था, ये मैं ब्रश से इस पे लगा दूंगी। इससे अच्छी शाइन आ जाएगी। इस तरह से इस पे ब्रश फिरा लेंगे और अब हम इसे थिक स्लाइसेस में कट करेंगे। इस तरह से थोड़ा दूर दूर मैंने इसको बेकिंग ट्रे में रख दिया है। अब हम इसे ओवन में बेक कर लेंगे। इसको मैं 180 डिग्री सेल्सियस पे 20 to 25 मिनट्स के लिए बेक करूंगी, जब तक ये ऊपर से लाइट ब्राउन नहीं हो जाता।
तो हमारे पिज़्ज़ा लोनी जो है वो बेक हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। इस तरह से दिखते हैं ये बेक होने के बाद। आप इसे कोई भी डिप या सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना। और अगर आप मेरे साथ कोई पिक शेयर करना चाहते हैं तो इंस्टा आईडी है मेरी AFREEN_229। थैंक यू।